कैसे हैं आप लोग। मेरा नाम है अरमान और इस चैनल पे मैं आप लोगों को सिखाऊंगा CNC मशीन कैसे यूज़ करते हैं। ये मेरा नया चैनल है, अगर आप चाहो तो इसको सब्सक्राइब कर सकते हो। इस समय मैं दुबई में हूँ और दुबई में ही काम करता हूँ।